अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। तो आज हम गए थे अपनी ज़मीन पे, जहाँ पे हमने लगाए हैं सरसों के पौधे, जिनको हम कश्मीरी में तलगागुल कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था। तो वहीं से हमने देखा कि अब से बहुत बड़ा आबशरा था। बहुत बड़ा नहीं था, बहुत छोटा था, क्योंकि छोटा सा वाटरफॉल था। जो नाली होती है ना, उसी को मैंने वाटरफॉल बनाया हुआ था। तो यहाँ पे जो है जो परिंदों का चहचहाना था, इसी से लग रहा था कश्मीर में बाहर आ चुकी है। बहुत ही खूबसूरत था। और यहाँ पे हमने देखा छोटा सा भेड़ का बच्चा था जो खाने को डर रहा था। भी मैं उसका वीडियो उठा रही थी। तो यहाँ पे भी एक छोटा सा बच्चा था जो इसने गोद में उठाया था। ये बहुत प्यार से रखते हैं इन्हें। इतनी देर हमने वक्त ज़ाया करने के बाद सोचा क्यों ना हम थोड़ा सा काम करें और इनकी की हेल्प करें। तो करते हैं काम, करते हैं। आपको बाय बाय।